एकदम रिलैक्स रखिएगा, ठीक है। लंबी सांस भरेंगे सीने में, डीप ब्रीथ करना, ठीक है। लंबी सांस भरेंगे, छोड़िए, सांस भरिए सीने में, छोड़िए, छोड़िए, 6, फिर से ढीला छोड़िए, ढीला छोड़िए, ढीला छोड़ दीजिए। लंबी सांस भरिए, छोड़िए, बस, पीछे छोड़िए, कोई दिक्कत नहीं। लंबी सांस भरेंगे, छोड़ेंगे, छोड़िए, फिर से